दोस्तों, पहले लोग घर के बाहर आदमी रखते थे ताकि कोई कुत्ता घर में न घुस जाए। आज के लोग घर के दरवाजे पर कुत्ता रखते हैं ताकि कोई आदमी घर में न घुस जाए। पहले आदमी घर में खाना खाता था और टॉयलेट बाहर करने जाता था, और अब खाना बाहर खाता है और टॉयलेट घर के अंदर करता है। पहले शादियों में घर की औरतें खाना पकाती थीं और नाचने वाली बाहर से आती थीं। अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और घर की औरतें नाचती हैं। पहले आदमी साइकिल चलाता था तो गरीब समझा जाता था। अब अमीर आदमी कार से जिम जाता है साइकिल चलाने के लिए। जब बेटा डॉक्टर, इंजीनियर या टीचर बन जाता है तो माँ बाप बहुत डर कर बात करते हैं कि कहीं बेटा नाराज ना हो जाए। और जब बेटा हाफिज, आलिम या मुफ्ती बन जाता है तो यही बेटा माँ बाप से डरता है कि कहीं माँ बाप नाराज ना हो जाएं। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता